हे गाइस, आज मैं बताता हूँ कि आपको मंकी रेसिंग कैसे हैक किया जाए। तो मंकी रेसिंग के लिए आपको एक ऐप तो ज़रूर डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है लकी पैडचर। इसे डाउनलोड करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। इसको डाउनलोड करने के बाद इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको इस ऐप में जाना है। ये देखो दोस्तों, वैसे ये हैक ऐप तो नहीं है। इस ऐप में ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको इस ऐप में जाना है। ये मंकी रेसिंग फ्री। फिर इसमें बहुत सारे ऑप्शन आए, लेकिन ये ऑप्शन दबाना पड़ेगा। इसको दबाने के बाद आपको ये दबाना पड़ेगा। फिर आपको ये दबाना पड़ेगा। फिर आपको ये दबाना पड़ेगा और ये दोस्तों होना स्टार्ट हो जाएगा। आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। ये देखो हो चुका है। इसे रीइंस्टॉल करना है। ये सेकंड वाला ऑप्शन यस दबा देना है। ओपन कर लेना है। दोस्तों यह इस तरह से हैक हो जाएगा ऐप। और हैक होने के बाद ये आपको वीडियो बहुत पसंद आएगी। और दोस्तों इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी।